अगर आप मोटरसाइकिल चला रहे हो, आपकी मोटरसाइकिल में से एक अलग तरह का साउंड आता है घों-घों का, तो आपकी गाड़ी का ये प्राइमरी गियर जो होता है ये पूरा ख़राब हो जाता है, कट जाता है। इसकी वजह से आपकी गाड़ी आवाज़ करती है घों-घों की। और ये है नया प्राइमरी गियर, जो देखिए इस तरह होता है ओरिजिनल। और अगर आपने ये प्राइमरी गियर डाल दिया तो आपकी इस घों-घों की प्रॉब्लम जो आती है, साउंड जो आता है, आपका वो सॉल्व इस तरह हो जाएगा। और इस तरह आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। बेल आइकन को प्रेस करना, आने वाली वीडियो आपके पास पहुंच जाए। और वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक कर देना, शेयर कर देना। थैंक यू वॉचिंग।